हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Vivo T2 Pro एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी आपके फ़ोन के स्पीकर में अगर साउंड की प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले ना आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है। रीस्टार्ट पे टैप करना है। यहाँ पर मैं दोबारा से इसको दबा के दिखा देता हूँ। ये देखिए, रीस्टार्ट का ये ऑप्शन आएगा। रीस्टार्ट पे आपको टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फ़ोन हैंग करता है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की समस्याएं सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का यहाँ पर जो है यहाँ पर ये जो ब्लूटूथ है, इसे आपका अगर ये चालू है तो इसे आपको बंद रखना है। कभी-कभार ऐसा होता है कि हमारा जो ब्लूटूथ होता है फ़ोन का, ये दूसरे फ़ोन डिवाइस के साथ जो है कनेक्टेड होता है, जिसके कारण फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है, इसे आपको बंद रखना है। एक चीज़ और चेक करनी है, आपके फ़ोन का अगर साइलेंट मोड एक्टिवेट है, ठीक है, अगर आपके फ़ोन का साइलेंट मोड एक्टिवेट है तो इसे भी आपको बंद कर देना है। एक चीज़ और चेक करनी है कि आपके फ़ोन का एयरप्लेन मोड अगर आपका चालू है तो इसे भी आपको बंद कर देना है। ये 3 सेटिंग्स मैंने आपको बताई, ये अगर चालू रहती है इनमें से कोई भी, तब आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती। ठीक है, इन्हें आपको बंद रखना है। जब आपको ज़रूरत पड़े तभी आपको इन्हें यूज़ चालू करना है, अदरवाइज़ ऑल टाइम आपको बंद रखना है। ठीक है? अब देखिए, इसके अगले प्रोसेस में आपको करना क्या है कि आपको अपने है ना मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है? देखिए, इसके लिए आपको ना सबसे पहले मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद आपको फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना सबसे नीचे की साइड यहाँ पर आपको आना है। यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलता है सिस्टम अपडेट का, इसे टैप करना है। ठीक है, तो आपको जो है ना सिस्टम अपडेट के इस वाले पेज में कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है, उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होगा वो आपका अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक काम और करना है। देखिए, आपके फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है कि उसमें जो है ना थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसकी वजह से हमारे फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आपको किसी ना स्मूथ ब्रश यानी कि सॉफ्ट ब्रश से आपको हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है ना, इस बात का ध्यान रखना है। अब दोस्तों, इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे आखिरी प्रोसेस आपको करना ये है कि आपको अपने फ़ोन को ना रीसेट कर देना है। ठीक है, देखिए, आपको अपने फ़ोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस में से कोई भी प्रोसेस अगर काम नहीं करता है, तब आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है। अदरवाइज़ फ़ोन को रीसेट करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। ठीक है, फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको सबसे नीचे की साइड ये सिस्टम पे आपको टैप करना है। ठीक है, सिस्टम पे टैप करेंगे, इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है ना, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही फ़ोन को रीसेट करना है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको जितने प्रोसेस बताए हैं, सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तो आपको करना क्या है? देखिए, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं देखिए इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके फ़ोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा। ठीक है?